आज एक कविता और कुछ चंद अल्फाजों और कुछ एक वाक्य से मैं इस सारी चीज़ों की शुरुआत करता हूँ। जो सच है कवि हुए हैं, ऋषि हुए हैं, उन्होंने ऐसा कहा है, हमने गाया नहीं, हमसे गाया गया। जो सच्चे नर्तक हुए हैं, उन्होंने ऐसा ही कहा, हम नाचे नहीं, परमात्मा हमसे नाचा। हम बोले नहीं, वही बोला। बौद्धों में कहा जाता है कि बुद्ध ने एक भी शब्द नहीं बोला। अब इसमें कोई झूठ नहीं। 42 वर्ष तक बुद्ध सुबह सांझ बोलते ही रहे, सतत बोलते रहे। और बौद्ध ग्रंथ कहते हैं कि बुद्ध ने एक भी शब्द नहीं बोला। फिर भी यह बात झूठ नहीं है, यह बात सच है। बुद्ध 42 वर्ष बोले, ये भी सच है। और बुद्ध ने एक भी शब्द नहीं बोला, ये भी सच है। परमात्मा बोला। वेद ऋषि ने नहीं रचे, इसलिए तो हम वेद को अपौरुषीय कहते हैं। पुरुषों ने नहीं बनाया उन्हें, परमात्मा ने गाया। वेद के ऋषि तो माध्यम हो गए। जैसे तुम कलम से लिखते हो, एक प्रेम पाती तुम लिखते हो, कलम नहीं लिखती। कलम तो केवल माध्यम होती है। सच पूछो तू लिखता कब है, तुझसे लिखा लिया जाता है। तेरी पलकों के आंसू में मुझको डुबा लिया जाता है। लिखने वाला दर्द भीतरी, उसका तेरा साथ बाबरे। साथ चिता के ही टूटेगा, स्वर पर चुप्पी का सांकल दे। कितना भी शब्दों से बचना, तेरे जाने या अनजाने, तुझसे ही जाएगी रचना। जो हो रहा है, तुम करता नहीं हो, तेरे जाने या अनजाने। तुझसे ही हो जाएगी रचना, तू परहेज करे पर तेरे भीतर जो रस का सोता है, उसे फूटना है फूटेगा। हमारे भीतर अनंत रस बह रहा है, वही श्वास ले रहा है, वही हमारे रक्त में प्रवाहित हो रहा है, वही हमारे हृदय की धड़कन है, वही हमारे कण कण में है। तू परहेज कर पर तेरे भीतर जो रस का सोता है, उसे फूटना है फूटेगा। तू निषेध कैसे कर पाएगा? तेरे बस की बात नहीं है, तू माध्यम है किसी और का। शायद तुझको ज्ञात नहीं है, देने वाले ने दे रखी है। चंदन पर चिंगारी तुझको, आग रहेगी धुआं उठेगा। मनुष्य अपने आप को मालिक समझने लगता है। वह भूल जाता है कि मनुष्य आपको एक पृथक समझ लेता है। वह वही भूल जाता है, यह अस्तित्व एक है। यहाँ मैं और तू का कोई भेद नहीं। यहाँ सब जुड़ा है, संयुक्त है। एक संयुक्त की प्रति का नाम ही ब्रह्मानुभूति है। और अहम ब्रह्म, सब एक है। एक अनुभव का नाम ही समाधि है। और जिसने ऐसा न जाना, वह दुख में जिएगा। यह तो है कर्ता की कुदरत, नाम तू ले पहचानी। आज भले भजने को अवसर, कल की कहूँ न जानी। और ऐसा अपूर्व अवसर है आज कि भज ले, याद कर ले, असली नाम की याद कर ले, कर्ता को पहचान ले। सब माध्यमों के भीतर छिपा है जो, उसको पकड़ ले। सब तस्वीरों के भीतर जिसकी तस्वीर है, सब गीतों के भीतर जिसका गीत है, सब रंगों के भीतर जिसका रंग है, उसे पहचान ले। आज भलो भजनों के अवसर, कल की कहूँ न जानी। कल का तो कुछ नहीं पता, कल पर मत टाल। आज इस स्वर्ण अवसर को चुकना उचित नहीं। कहो के साथ कछु नहीं। हम ना तो कुछ लाए हैं और ना ही कुछ ले जाएंगे। दुनिया है हैरानी, मगर कैसी हैरानी की बात है ना। कुछ लाते हैं ना कुछ ले जाते हैं, मगर कितना शोरगुल मचाते हैं। कितनी छीना झपटी, कितना मेरा तेरा, कितनी आपाधापी। कैसे पकड़ पकड़ के लोग बैठे हैं। यहाँ मेरा है, वो मेरा है, दूर रहना है, इसे छूना मत लेना, ये मेरा है। हम नहीं थे तब भी ये था, हम नहीं होंगे तब भी ये होगा। हमारे होने न होने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जिसे ये याद आ जाता है कि मेरे हाथ खाली है और या कुछ भी उपाय करूँ तो भी हाथ भरेंगे नहीं।
उसके जीवन में एक नई सोच की शुरुआत होती है, एक नई खोज की शुरुआत होती है। फिर किसे खोजूं जिससे मैं भर जाऊं, जिससे मेरा शून्य पूर्ण हो जाए, जिसमें मेरी यह घाघर सागर हो जाए। आज भलो भजने को अवसर काल की हो ना जानी, भज लो जग लो पहचान लो, महका एकांत गंध भर गई कापुरी, घट जाए योजना सब समीट गई दूरी, बांध कर विदेह स्पर्श कौन हंसा लाए, चुप्पी हो उठी जहक सरगम अंकुर आए, प्राणों की परतों से निकली कस्तूरी, मीठे हो जाए क्षण अप्रिय अमचूरी, कामना गुलामी है प्रणय पुष्प पीले, हरी हुई इच्छाएं संवेदन नीले, स्वप्न जाफरानी है स्मृति अंगूरी, आकर्षण नारंगी सादे सिंदूरी, मन के भी आंसू भी पहुँच रहा है ऐसे, देखे न कोई चोरी कैसे, कहने दो आंसू को सुखद कथा पूरी, छोड़ो मत सपनों की अल्पना अधूरी, संवेदनाओं की चले सुख पर मंडराती, डरी डरी मुस्काने अधूरे पर आती, फुलकन के पल आए रोज क्या जरूरी, थिरक इसी क्षण उठकर चेतना मयूरी, कल का क्या भरोसा, फुलकन के पल आ जाए क्या ज़रूरी, ये घड़ी कल फिर आएगी ऐसा कोई अनिवार्य नहीं, यह सुबह फिर होगी ऐसे कोई अपरहित नहीं, फुलकन के पल आए रोज़ क्या ज़रूरी, थिरक इसी क्षण उठकर चेतना मयूरी, नाचने दो चैतन्य के मयूर को भी अभी इसी क्षण, महका एकांत गंध भर गई कापूरी, घट आई योजना सब मिट गई दूरी, इसी क्षण मिट सकती है दूरी, इसी क्षण भर सकता है जो रिक्त हमारे भीतर कभी नहीं भरा, हमारी झोली अभी फूलों से लद सकती है, पर एक महत्वपूर्ण निर्णय व्यक्ति को लेना पड़ता है, और नहीं टालूंगा अब, और नहीं टालूंगा, स्थगित नहीं करूंगा, एक क्षण को पीऊंगा, इस क्षण को निचोड़ूंगा, क्योंकि यही क्षण सत्य है, अतीत जा चुका है अब नहीं है, भविष्य आया नहीं अब नहीं है, वर्तमान के क्षण के अतिरिक्त और कोई परमात्मा का द्वार नहीं। दुलंदास विश्वास भजन करो यही है नाम निवासी, एक क्षण में डुबकी मार लो, श्रद्धा की डुबकी, आस्था की डुबकी, प्रति की भरोसे की, भजन श्रद्धा का रंग है। संदेह से पैदा होता है प्रश्न, संदेह से पैदा होता है दर्शन शास्त्र, श्रद्धा से पैदा होता है भजन, श्रद्धा से पैदा होता है नृत्य, श्रद्धा से पैदा होता है धर्म, श्रद्धा का अर्थ होता है हम जिस विराट से आए हैं हम उसके हैं और हमें उसी में वापस लौट जाना है। श्रद्धा का अर्थ होता है जिसने हमें जन्माया है वह हमारा मित्र है, शत्रु नहीं, इसलिए अविश्वास क्या, संदेह क्या, जैसे छोटा बच्चा अपनी माँ पर संदेह तो नहीं करता, कर ही नहीं सकता, असंभव है। 9 महीने जिसके गर्भ से आया उसके साथ एक रहा, उस पर कैसे अविश्वास कर सकता है। यह सारा अस्तित्व हमारा गर्भ है, हम इसमें से ही आए, इसी में वापस लौट कर जाएंगे। जैसे सागर की लहर उठती है सागर में, नाचती है सागर में, लीन होती है सागर में, सागर की लहर और सागर पर विश्वास, तो फिर हम नाहक अविश्वास में सड़ेंगे, गलेंगे, कष्ट पाएंगे। संदेह जिसके मन को बहुत गहराई में पकड़ लेता है, उनके जीवन से स्वर्ग सदा के लिए विदा हो जाता है। संदेह और स्वर्ग का कोई मिलन नहीं। श्रद्धा का अभिव्यक्त रूप ही भजन है। जरूरी नहीं कि तुम कैसा भज रहे, हिंदू को हो, मुसलमान को हो, ईसाई को हो, जरूरी नहीं कि मंदिर में करो, मस्जिद में करो, गुरुद्वारे में करो। जरूरी केवल इतना है कि तुम्हारे हृदय की श्रद्धा से आए। फिर गुरुद्वारा हो तो चलेगा, मस्जिद हो तो चलेगा, मंदिर हो तो चलेगा, न हो मंदिर न गुरुद्वारा तो भी चलेगा।
फिर जहाँ बैठकर तुम्हारे हृदय से उठा हुआ गीत जन्मेगा, जागेगा वही मंदिर, वही गुरुद्वारा। जोगी चेत नगर में रहो। दुलंदास कहते हैं कि चेतना के दो उपाय हो सकते हैं, या तो कर्ता बन जाओ तो चूक गए, या चैतन्य साक्षी बन जाओ तो राह पर आ गए। जोगी चेतन नगर में रहे हो, साक्षी बनो, साक्षी के नगर में रहो। जो साक्षी बन गया सुख को उपलब्ध हो गया। साक्षी के पीछे सुख ऐसे आता है जैसे तुम्हारे पीछे तुम्हारी छाया।